Namaskar children, this is Poonam Bagga welcoming you in your maths class. We are studying chapter 14 factorization from class 8 maths. We now know all the three methods of factorization. If we are given one algebraic expression, then we can factorize it either by the method of common factors or by regrouping the terms or by using the algebraic identities. Also, we have completed the first two questions from exercise 14.2. Now, today we are going to complete this exercise by taking up its remaining questions, question 3 to 5 from this same exercise. Let us take question number 3 here. We have factorized the expressions. We have been given a few expressions and we have to factorize them. For this, first we will observe the expression very carefully and then we will decide which method we should follow. In this case here, we see that there is one factor which is common to both these terms. Just have a look at that common factor till I rewrite this expression as ax square plus bx. Here we see that this x is common to both these terms. और x की जो powers हैं दोनों ही terms में different हैं. यहाँ है x raised to power 2 and here we have x raised to power 1. और जब ऐसे में हमारे पास different powers हों तब हम उस expression को बाहर common factor लेते हैं जिसमें power lowest हो. और यहाँ आप देखेंगे lowest power है 1, तो expression हो गया x raised to power 1 या कह लीजिए x only. And so here x is the common factor to both these terms और x को हम बाहर common ले लेंगे. We write here x as outside and then what will be inside? Here we have a inside और x square है, तो एक x तो बाहर और एक x आपका अंदर आ जाएगा. Then we have here x outside and plus b will be inside. यहाँ आप connect कर सकते हैं. This x square can be taken as x into x, तो एक x तो बाहर और एक x आपका अंदर है. I hope this concept is very much clear. And with this, we have written the two factors of this expression. The first factor is x and the other factor is ax plus b. Now, this is the required factorization, or we can say the answer to this question. Next, we have 7p square plus 21q square. Now, here we have two terms and we are able to see p square, q square. That's okay. But here we don't have the difference of two squares. तो यहाँ आइडेंटिटी अप्लाई होती नहीं दिख रही है. ऑल्सो वॉट वी सी हियर दैट द वेरिएबल पार्ट नथिंग इज कॉमन बिटवीन द टू वेरिएबल्स. देन जस्ट लुक एट द नंबर्स 7 and 21. क्या कुछ कॉमन दिख रहा है? येस, 7 and 21 दे बोथ कम इन द टेबल ऑफ 7 एंड सो दे आर डिविजिबल बाय 7. सो 7 इज द कॉमन फैक्टर टू बोथ दीज टर्म्स. And now we will apply the method of common factors. We will take out this common factor and then we will get the required factors of this complete expression. We write here 7p square plus 21q square. Common factor hai 7, isko bahar le lijiye. Aur ab andar kya bachega? Yahan se to bachega p square plus here 7, 3s are 21. So 3 will be here and then q square. तो वेरिएबल्स में से कुछ भी कॉमन नहीं है. 7 इज द ओनली कॉमन फैक्टर हियर एंड वी हैव दीज फैक्टर्स. दिस इज द रिक्वायर्ड फैक्टराइजेशन. नेक्स्ट वी टेक दिस वन. हियर वी हैव थ्री टर्म्स एंड वी आर एबल टू सी द कॉमन फैक्टर्स. 2 इज कॉमन टू ऑल दीज थ्री टर्म्स एंड ऑल्सो वी सी एक्स इन ऑल दीज थ्री टर्म्स. लेट अस री राइट हियर 2x रेज टू पावर 3 प्लस 2xy स्क्वायर प्लस 2xz स्क्वायर. तो एक तो कॉमन फैक्टर 2 सब में दिखाई दे रहा है. इसके बाद हम देख रहे हैं x भी तीनों में है. अब x की जो लोएस्ट पावर है वो वाला एक्सप्रेशन हम कॉमन लेंगे. आप देख रहे हैं यहाँ पावर 3 है, यहाँ पावर 1 है x की और यहाँ भी पावर 1 है और 1 लोएस्ट पावर है. तो एक्सप्रेशन क्या हो गया? x रेज टू पावर 1 या सिंपली x. ये हम कॉमन लेंगे, इसको बाहर ले लेते हैं और अंदर क्या आएगा आप देखिए. हियर वी हैव एक्स क्यूब. 2 तो बाहर आ गया. x क्यूब को आप कनेक्ट कर सकते हैं एज x इंटू एक्स स्क्वेयर. तो x तो बाहर आ गया और एक्स स्क्वेयर आपका अंदर आएगा. देन प्लस ये 2x तो बाहर आ गया, y स्क्वेयर अंदर आएगा. देन प्लस 2x इज आउटसाइड एंड z स्क्वेयर विल बी इनसाइड. तो यहाँ पर x क्यूब को हमने स्प्लिट किया अगर एज x इंटू एक्स स्क्वेयर, देन वी विल हैव x आउटसाइड एंड एक्स स्क्वेयर इनसाइड. Okay, I hope the answer is clear. This is the required factorization. We can write also, this is the required factorization. Now next we take a m square plus b m square
plus bn square plus an square. Now here we have four terms and we are unable to find any factor that is common to all these four terms. Ek saath charo terms mein kuch bhi common nahi hai. To yahan hame kya karna chahiye? Yahan hame terms ki grouping karni chahiye. Aur aap dekhiye, agar hum first two ko dekhen, to isme bhi m square hai aur isme bhi m square hai. तो इन दोनों टर्म्स की हम ग्रुपिंग कर सकते हैं, कुछ कॉमन हमें मिल रहा है. ऐसे ही लास्ट टू टर्म्स में हम देखें तो n स्क्वायर इज कॉमन, तो इन दोनों टर्म्स की भी हम ग्रुपिंग कर सकते हैं. सो हियर वी विल बी यूजिंग द मेथड ऑफ रीग्रुपिंग द टर्म्स. वी राइट द एक्सप्रेशन ए एम स्क्वायर प्लस बी एम स्क्वायर प्लस बी एन स्क्वायर प्लस ए एन स्क्वायर. अब जिन टर्म्स की हम ग्रुपिंग कर रहे हैं उन टर्म्स को लेते हुए उनको फैक्टराइज करेंगे. तो जो कॉमन फैक्टर है उसको बाहर लेंगे. वी राइट एम स्क्वायर हियर. और अब जब हमने इन दोनों टर्म्स में से एम स्क्वायर कॉमन ले लिया, यहाँ से एम स्क्वायर बाहर ए अंदर आएगा प्लस एम स्क्वायर बाहर बी अंदर आएगा. ओके अब यहाँ चलते हैं, इन दोनों टर्म्स में क्या कॉमन फैक्टर है? एन स्क्वायर, इसको बाहर ले लीजिए. अब एन स्क्वायर बाहर है तो ये बी अंदर आ गया प्लस यहाँ से एन स्क्वायर बाहर और ए अंदर आ गया. ठीक है, अब यहाँ है a प्लस बी, यहाँ है b प्लस ए. ये दोनों सेम होने चाहिए और सेम है भी, क्योंकि b प्लस ए इज़ नथिंग बट a प्लस बी. आप इसको रीराइट कर सकते हैं इस तरह से, m स्क्वायर इंटू ए प्लस बी प्लस n स्क्वायर इंटू ए प्लस बी. हम b प्लस ए को a प्लस बी भी लिख सकते हैं. तो अब आप देखिए यहाँ पर कुल मिलाकर कितनी टर्म्स हैं. वी हैव टू टर्म्स, ये हो गई फर्स्ट टर्म, ये हो गई सेकेंड टर्म. और दोनों ही टर्म्स में अब a प्लस बी कॉमन फैक्टर है, सेम फैक्टर है, कॉमन हो गया दोनों ही टर्म्स में. तो हम इसको बाहर कॉमन फैक्टर को ले लेते हैं, ए प्लस बी, ये बाहर ले लिया. और अब यहाँ से तो आएगा एम स्क्वायर सेंटर में प्लस, और यहाँ से आएगा एन स्क्वायर. ए प्लस बी तो बाहर है, इधर से एम स्क्वायर, इधर से एन स्क्वायर और बीच में प्लस. एंड नाउ दिस इज़ द रिक्वायर्ड फैक्टराइजेशन. दो फैक्टर्स मिल गए हमें इस दिए हुए एक्सप्रेशन के. विद दिस वी गेट द फाइनल आंसर. I hope it's very much clear. Next we can take this one, LM plus L plus M plus 1. LM plus L plus M plus 1. यहाँ आप देखिए पहले से ही ब्रैकेट लगा हुआ है और इस तरह से ग्रुपिंग की गई है इन टर्म्स की. अब अगर हम इनमें कॉमन ढूंढना चाहें तो क्या कुछ कॉमन दिख रहा है हमें? बिल्कुल, L इज़ कॉमन टू बोथ दीज टर्म्स. तो कॉमन फैक्टर को बाहर ले लेते हैं. दिस विल बी रिटन एज L taken outside and then L is outside, M will be inside plus. अब यहाँ से L तो पूरा ही बाहर चला गया, तो अंदर कौन आएगा? जब एक फैक्टर पूरा ही बाहर चला जाए तो उसकी जगह अंदर हम लिखेंगे 1, because you can think of L as L into 1. L into 1 आप सोच सकते हैं, तो L तो बाहर है, अंदर आएगा 1. ठीक है, अब ये 1 मैं यहाँ लिख नहीं रही हूँ क्योंकि इतने क्वेश्चंस करने के बाद अब आपको ये क्लैरिटी आ जानी चाहिए कि जब एक फैक्टर पूरा ही बाहर जा रहा है तो उसकी जगह यहाँ पर अब हम 1 लिखेंगे. और अब इस तरह से यहाँ हमारे पास है m प्लस 1, ये एज इट इज़ आ गया. अब आप देखिए यहाँ हमें दिख रहा है m प्लस 1 और यहाँ भी m प्लस 1 दिख रहा है. तो अगर हम इसे एक टर्म लें, इसको एक टर्म लें और इसको भी एक ही टर्म मान लेते हैं. अब वैसे तो आप देखेंगे ये अलग अलग दो टर्म्स भी ले सकते हैं बिकॉज दे आर सेपरेटेड बाय प्लस, लेकिन क्योंकि यहाँ हम m प्लस 1 पूरा कलेक्टिवली कॉमन लेना चाहते हैं तो यहाँ भी हम m प्लस 1 को पूरा कलेक्टिवली एक साथ रखेंगे. और आप इसको इस तरह से एक साथ लेकर 1 से मल्टीप्लाई कर सकते हैं बिकॉज 1 इज़ अ फैक्टर ऑफ एवरी टर्म, सो वी कैन मल्टीप्लाई इट बाय 1. और अब ऐसे में दो टर्म्स हो गई जिनमें m प्लस 1 कॉमन फैक्टर है. टेक इट आउट m प्लस 1 एंड व्हाट विल बी इनसाइड? यहाँ से तो l, फिर प्लस और यहाँ से क्या आएगा? 1. Getting it? And so these are the two factors of this given expression. Next we take here y into y plus z plus 9 into y plus z. यहाँ तो हम अपने आप ही देख रहे हैं कि grouping करने के बाद factorization भी हो रखा है. एक तरह से दो terms हो गई, पहली term और second term, दो terms हैं जिनमें common factor easily देख सकते हैं हम. We can see here y plus z is the common factor, we can take it out. और फिर अंदर क्या आएगा? यहाँ से y प्लस जेड बाहर, y अंदर, और फिर y प्लस जेड बाहर, 9 अंदर. एंड दीज आर द टू फैक्टर्स ऑफ दिस एक्सप्रेशन. देखिए कितना ईजी है सिंगल लाइन आंसर. जस्ट वॉट वी नीड इज प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग, क्लियर अंडरस्टैंडिंग. नाउ वी टेक द नेक्स्ट वन,
5y² - 20y - 8z + 2yz. यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि फोर टर्म्स हैं, और अगर हम ग्रुपिंग करें टू टू टर्म्स की तो देखते हैं क्या बात बनती है. इन दोनों में y कॉमन है, इन दोनों में z कॉमन है. तो ऐसा ही करते हैं, जैसे ये लिखी हुई हैं वैसे ही फर्स्ट टू की ग्रुपिंग करते हैं और लास्ट टू की ग्रुपिंग करते हैं. वी राइट हियर 5y² - 20y - 8z + 2yz. अब फर्स्ट टू की हम ग्रुपिंग कर रहे हैं तो इसमें जो कॉमन है वो बाहर लेंगे. एक तो आप देख रहे हैं y कॉमन है, और नंबर्स को भी देखिए 5 एंड 20, 5 की टेबल में आते हैं तो 5 भी कॉमन होगा, y भी कॉमन होगा. व्हाट वी हैव इनसाइड, 5 तो बाहर है और y स्क्वायर में से एक y बाहर एक y अंदर, माइनस 5 4 20 तो 4 आएगा और y बाहर है ही. सो हियर वी हैव y माइनस 4. नेक्स्ट व्हाट, हियर वी टेक 8 एंड 2, दोनों 2 की टेबल में आते हैं तो 2 कॉमन होगा ही. फिर z भी दोनों में कॉमन है, इसको बाहर ले लीजिए. अब क्या बचा, 2 4 8 तो 4 आएगा, z इज़ आउटसाइड सो इट्स ओके. फिर आप देखिए यहाँ पर माइनस है, जब भी बाहर माइनस हो ये सिंबल चेंज होगा, प्लस से हो जाएगा ये माइनस, ये ध्यान रखिएगा. और ऐसे में अब 2 और z ये तो बाहर है, अंदर कौन आएगा, y. सो 4 - y. ठीक है, हमने यहाँ पे माइनस बाहर लिया है इसलिए ये साइन चेंज हो गया और आप समझ सकते हैं माइनस आएगा. इफ़ यू वॉन्ट टू कनेक्ट यू कैन थिंक ऑफ दिस प्लस एज माइनस इंटू माइनस. तो एक माइनस तो यहाँ बाहर आ गया और एक माइनस अंदर आ गया, आप ऐसे अज्यूम कीजिए. या फिर आप इसको मल्टीप्लाई करके रीचेक कर सकते हैं कि ऊपर वाला एक्सप्रेशन आ रहा है या नहीं. माइनस 2 4 8z ठीक है, और ये माइनस माइनस प्लस 2yz बिल्कुल ठीक है, ऊपर वाला आ रहा है. तो आपके कॉन्सेप्ट्स बिल्कुल क्लियर होने चाहिए. यहाँ पर सिंबल्स की गलती होने से पूरा आंसर आपका गलत हो जाएगा. नाउ व्हाट वी सी, वी नीड टू टेक वन मोर कॉमन फैक्टर आउट. ये तो है y माइनस 4, ये है 4 - y. वैसे तो जो ये पार्ट्स हैं, टर्म्स हैं, अपने आप में सेम हैं, पर इनके साइन ऑपोजिट हैं. तो हम क्या चाहते हैं, ये y माइनस 4 है तो ये भी y माइनस 4 बन जाए, और तब हम इस y माइनस 4 को कॉमन ले लेंगे बाहर और फैक्टराइजेशन हो जाएगा. तो अब हम इन दोनों टर्म्स की पोजिशन चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें बाहर का ये सिंबल चेंज करना होगा, या कह लीजिए हम इस माइनस को बाहर कॉमन ले लेते हैं. वी राइट हियर दिस वन एज 5y - y - 4, और अब इस माइनस को हम बाहर कॉमन ले लेते हैं, और ऐसे में ये माइनस माइनस तो हो जाएगा प्लस, और ये 2z, और फिर क्योंकि हमने इस माइनस को बाहर भेज दिया तो ये y अब प्लस का हो जाएगा, और अब ये जो 4 है ये माइनस का हो जाएगा. तो जब भी हमें यहाँ पर पोजीशंस इंटरचेंज करनी हो, या कह लीजिए टर्म्स के साइन चेंज करने हो, तो बाहर वाली टर्म का भी साइन चेंज होगा. आप यहाँ पर 4 को इस तरह से ले सकते हैं माइनस इंटू माइनस, तो अब हमने एक माइनस तो कॉमन ले लिया है बाहर, वो बाहर चला गया, और एक माइनस अब अंदर आ गया 4 के साथ माइनस 4, और ये माइनस बाहर चला गया तो अब y प्लस का हो गया. यू कैन कनेक्ट विद इट इन दिस वे ऑल्सो, सो द कॉन्सेप्ट शुड बी वेरी मच क्लियर. और अब हम देख रहे हैं y माइनस 4 कॉमन फैक्टर हो गया, ये फर्स्ट टर्म और ये सेकेंड टर्म दोनों में ही y माइनस 4 कॉमन फैक्टर आ रहा है. इसको बाहर ले लेते हैं और फिर हम ईजीली required factorization तक पहुँच जाएंगे. y माइनस 4 वी टेक इट आउटसाइड, एंड वॉट विल बी इनसाइड, 5y फ्रॉम हियर एंड देन प्लस 2z. ये हो गए दो फैक्टर्स इस दिए हुए एक्सप्रेशन के. तो यहाँ हमने यूज़ किया मेथड ऑफ रीग्रुपिंग द टर्म्स. वी नेक्स्ट टेक दिस वन, हियर वी सी अगेन वी कैन रीग्रुप द टर्म्स. यहाँ पर a और a कॉमन दिख रहा है तो इन दोनों टर्म्स को रीग्रुप कर सकते हैं, या फिर हम ये b वाली टर्म्स को भी रीग्रुप कर सकते हैं. पर चलिए हम फर्स्ट टू को रीग्रुप करते हैं और लास्ट टू को. चलिए 10ab + 4a + 5b + 2. व्हाट वी सी हियर, फर्स्ट टू की हम ग्रुपिंग कर रहे हैं तो कॉमन फैक्टर बाहर लीजिए. 10 और 4 दोनों ही 2 की टेबल में आते हैं तो 2 कॉमन होगा, और साथ ही साथ हम a को भी देख पा रहे हैं कि दोनों में कॉमन है. तो अब 2 5s are 10, a बाहर है ही b अंदर आ जाएगा. अगेन 2 2s are 4, और a तो बाहर है ही तो 5b + 2, और यहाँ भी हम क्या देख रहे हैं, 5b + 2 ये दिखाई दे रहा है हमें. तो 5b + 2 5b + 2 हम इसको सीधे ही कॉमन ले सकते हैं, एंड सो हियर वी टेक 5b + 2 एज कॉमन. और यहाँ पर हमें मिल रहा है 2a+. अब ये पूरा ही एक्सप्रेशन बाहर है तो इसकी जगह कॉमन क्या आएगा अंदर,
जब पूरा ही एक एक्सप्रेशन बाहर हो कॉमन फैक्टर के तौर पर, तो अंदर उसकी जगह आना चाहिए वन. ऑल्सो यू कैन रिलेट इट विद इट बाय राइटिंग इन टू वन. एंड सो हियर वी विल राइट वन एज द टर्म. एंड सो 5b+2 इज द कॉमन फैक्टर आउट. यहाँ से मिल गया 2a, यहाँ से मिल गया प्लस 1. एंड सो दीज आर द टू फैक्टर्स ऑफ दिस गिवन एक्सप्रेशन एंड दिस इज द रिक्वायर्ड आंसर. नेक्स्ट वी राइट हियर दिस वन. वॉट वी सी अगेन देर आर फोर टर्म्स. कैन वी डू दिस क्वेश्चन बाई रीग्रुपिंग द टर्म्स. हियर वी सी y इज कॉमन टू बोथ दीज टर्म्स. सो लेट अस टेक द फर्स्ट टू टर्म्स टुगेदर एंड द लास्ट टू टर्म्स टुगेदर. 6xy माइनस 4y प्लस 6 माइनस 9x. फर्स्ट टू टर्म्स की हम ग्रुपिंग कर रहे हैं, तो इसमें जो कॉमन फैक्टर है उसको बाहर लेते हैं, इनका फैक्टराइजेशन करेंगे. वी सी 4 एंड 6 बोथ आर डिविजिबल बाय 2, सो वी टेक 2 आउट एज द कॉमन फैक्टर. और y भी कॉमन है. व्हाट विल बी इनसाइड? 2, 3 इज आर 6, और फिर y तो बाहर है ही, x विल बी इनसाइड. माइनस 2, 2 इज आर 4 एंड y इज आउटसाइड. सो 2y इंटू 3x माइनस 2. अपने आप भी आप अपनी कॉपी में करते जाइए, जब तक आप खुद नहीं करेंगे तब तक समझ में नहीं आएगा. सिर्फ देखने से बात नहीं बनेगी, यू विल हैव टू डू दीज क्वेश्चंस योरसेल्फ आल्सो. नेक्स्ट हियर वी टेक प्लस एंड नाउ 6 माइनस 9x. व्हाट इज कॉमन बिटवीन दीज टू टर्म्स? आप देखेंगे 6 और 9 दोनों 3 की टेबल में आते हैं, तो 3 को हम कॉमन ले लेते हैं. व्हाट विल बी इनसाइड? 3 टू ज़ा 6 माइनस 3 3 ज़ा 9 इंटू एक्स. देख रहे हैं आप? और अब हम क्या देख रहे हैं? ये तो है 3x माइनस 2, ये है 2 माइनस 3x. तो यहाँ हम दोनों टर्म्स की पोजीशंस को इंटरचेंज करना चाहते हैं. उसके लिए क्या करेंगे? ये जो टर्म है बाहर, इसका साइन चेंज करेंगे और तब इन टर्म्स को हम आगे पीछे इंटरचेंज कर सकते हैं. वी राइट हियर 2y इंटू 3x माइनस 2. नाउ वी राइट हियर माइनस 3 और ये इंटरचेंज हो जाएंगी 3x माइनस 2. अभी हमने पिछले क्वेश्चंस में डिस्कस किया था क्यों ऐसा कर रहे हैं. ये माइनस को हम बाहर कॉमन ले रहे हैं और ऐसा करने से ये तो हो गया प्लस में और ये टर्म हो जाएगी आपकी नेगेटिव. एंड सो वी हैव नाउ 3x माइनस 2 एंड 3x माइनस 2. ये कॉमन फैक्टर हो गया इन दोनों टर्म्स में. ये दो टर्म हो रही हैं, ये फर्स्ट टर्म ये सेकेंड टर्म, इनमें 3x माइनस 2 कॉमन फैक्टर हो गया. टेक इट आउटसाइड और अंदर क्या आएगा? यहाँ से 2y और यहाँ से माइनस 3. And so here we have these two factors of the given expression. And so this is the answer. Next we take here question 4. Factorize a raised to power 4 minus b raised to power 4. Now we have here power 4. But we know to deal with power 2. We can split this 4 as 2 into 2. जब भी आप power 4 देखें, तो आप इसको split कर दीजिए 2 into 2. क्योंकि हम स्क्वेयर्स को डील करने में आइडेंटिटी यूज कर सकते हैं, बट नॉट इन केस ऑफ पावर 4. सो व्हाट वी डू हियर? वी कैन राइट ए रेज टू पावर 4 माइनस बी रेज टू पावर 4 एज ए स्क्वेयर होल स्क्वेयर माइनस बी स्क्वेयर होल स्क्वेयर. अब आप देखिए ये क्या फॉर्म हो गया. ये आपका फॉर्म हो गया एक्स स्क्वेयर माइनस वाई स्क्वेयर. ये फॉर्म हो गया जिसको हम लिख सकते हैं एक्स प्लस वाई एंड देन एक्स माइनस वाई यूजिंग द थर्ड आइडेंटिटी. वही आइडेंटिटी यूज़ कर रहे हैं, तो हम इस एक्सप्रेशन को इस तरह से स्प्लिट कर सकते हैं. एक्स की जगह तो आपका क्या हो गया? अब ए स्क्वेयर और वाई की जगह क्या हो गया? बी स्क्वेयर. यूजिंग दिस केस नाउ वी विल बी राइटिंग द नेक्स्ट स्टेप. दिस विल बी ए स्क्वेयर प्लस बी स्क्वेयर, ए स्क्वेयर माइनस बी स्क्वेयर. You can write using identity third. ये आप mention कर सकते हैं. ये clear है step? ये क्या हो गया? First term square minus second term square. तो एक बार दोनों के बीच में plus, एक बार दोनों के बीच में minus. X square minus y square also you can mention. X square minus y square. This is equal to x plus y into x minus y. Here we see x is equal to a square and y is equal to b square. Also you can write this reason. ठीक है, कनेक्ट कर लीजिए. इसके बाद हम देख रहे हैं बीच में प्लस है तब तो ठीक है, कोई आइडेंटिटी इससे रिलेटेड नहीं है. लेकिन यहाँ फिर से बीच में माइनस है, दो स्क्वेयर्स के बीच में. एंड वॉट वी सी, दिस इज द डिफरेंस ऑफ टू स्क्वेयर्स. एंड सो हियर वी कैन अगेन स्प्लिट दिस वन एज
ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, ये तो ऐसे ही रहेगा, और ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी. यू कैन राइट अगेन यूजिंग आइडेंटिटी थर्ड. अगेन वी आर यूजिंग दिस थर्ड आइडेंटिटी एंड विद दिस वी हैव ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर एज ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी, और उससे ये हो गया रिक्वायर्ड फैक्टराइजेशन. तीन फैक्टर्स हमें मिल गए जो एक्सप्रेशन दिया था उसके. ठीक है, एक बार फिर से देखिए, जब पावर फोर हो तो आप उसको स्प्लिट कर लीजिए टू इंटू टू. इस तरह से आपको मिलेगा दो स्क्वायर्स का डिफरेंस. उसके बाद आप इसको ए प्लस बी ए माइनस बी ये आइडेंटिटी यूज़ करते हुए एक्सप्रेशन लिख सकते हैं. इसमें भी जिसके बीच में प्लस है वो तो एज इट इज़ रहेगा, क्योंकि प्लस के केस में हमारे पास कोई आइडेंटिटी नहीं है. लेकिन माइनस के केस में हम यहाँ पर अगेन इसको स्प्लिट कर सकते हैं यूजिंग द थर्ड आइडेंटिटी, एंड सो वी हैव द रिक्वायर्ड फैक्टराइजेशन. नेक्स्ट वी टेक हियर p रेज टू पावर 4 माइनस 81. नाउ दिस इज अगेन सिमिलर टू द प्रीवियस क्वेश्चन. फिर से पावर 4 है तो हम इसको लिख सकते हैं p रेज टू पावर 4 माइनस 81. वी कैन राइट इट एज p स्क्वायर होल स्क्वायर माइनस 81. नाउ 81 कैन बी रिटन एज 9 स्क्वायर. 9 का स्क्वायर होता है 81, सो वी हैव रिटन इट एज 9 स्क्वायर. अब यहाँ पर फिर से दो स्क्वायर्स का डिफरेंस हो रहा है, और ऐसे में हम अप्लाई करेंगे थर्ड आइडेंटिटी. और इसलिए फर्स्ट वी विल टेक पी स्क्वायर प्लस 9 एंड देन पी स्क्वायर माइनस 9. यू कैन राइट हियर यूजिंग आइडेंटिटी थर्ड. इस आइडेंटिटी को यूज़ करते हुए हमने ये एक्सप्रेशन लिखा है. अब यहाँ पर बीच में प्लस है, ये तो एज इट इज़ रहेगा, और ये माइनस वाला एक्सप्रेशन इसको हम लिख सकते हैं पी स्क्वायर माइनस 3 स्क्वायर, बिकॉज 9 इज़ नथिंग बट 3 स्क्वायर. अगेन दिस इज़ ऑफ द फॉर्म ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, और यहाँ हम थर्ड आइडेंटिटी अप्लाई कर सकते हैं. सो दिस विल बी पी स्क्वायर प्लस 9 एंड देन पी प्लस 3 इंटू पी माइनस 3. अगेन यूजिंग आइडेंटिटी थर्ड. ओके, आई होप इट्स वेरी मच क्लियर. तो जब भी इस तरह से पावर 4 होगी तो हमें घबराना नहीं है, पहले उसे स्प्लिट करना है 2 इंटू 2 के फॉर्म में. इस तरह से हमें दो स्क्वायर्स का डिफरेंस मिलेगा. थर्ड आइडेंटिटी अप्लाई करके हम ये एक्सप्रेशन लिखेंगे. फिर से हम देखेंगे कि यहाँ पर ये दो स्क्वायर्स का डिफरेंस मिल जाएगा, और फिर से हम यहाँ पर थर्ड आइडेंटिटी अप्लाई करेंगे. वी सी वन मोर क्वेश्चन सिमिलर टू दिस वन. हियर वी हैव अगेन द पावर्स एज 4. अगेन वी विल बी स्प्लिटिंग 4 एज 2 इंटू 2. वी राइट हियर एक्स स्क्वायर होल स्क्वायर माइनस वाई प्लस जेड स्क्वायर एंड देन होल स्क्वायर. अब आपका ये क्या हो गया, एक स्क्वायर माइनस दूसरा स्क्वायर, दो स्क्वायर टर्म्स का डिफरेंस. और ऐसे में इनके बीच में एक बार प्लस आएगा और एक बार माइनस यूजिंग द थर्ड आइडेंटिटी. सो वी कैन राइट हियर एक्स स्क्वायर माइनस वाई प्लस जेड होल स्क्वायर एंड देन एक्स स्क्वायर प्लस वाई प्लस जेड होल स्क्वायर. ये समझ में आया आपको हमने क्या किया, यूजिंग आइडेंटिटी थर्ड वही यूज़ की है हमने. कैसे कर रहे हैं वो देखिए आप. इसको आप समझिए एज ए, इसको दूसरे कलर से इंडिकेट करते हैं जिससे आप बेटर अंडरस्टैंडिंग दे पाएँ. दिस विल बी ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, ये वो फॉर्म हो गया. ए की जगह तो क्या है एक्स स्क्वायर, और बी की जगह क्या है वाई प्लस जेड होल स्क्वायर. अब ये क्या हो गया, ए माइनस बी, और ये हो गया आपका ए प्लस बी. ये वो एक्सप्रेशन हो गया ए माइनस बी ए प्लस बी. ए की जगह क्या आ गया देखिए एक्स स्क्वायर, बी की जगह वाई प्लस जेड होल स्क्वायर. देखिए कनेक्ट कीजिए, ए की जगह एक्स स्क्वायर, बी की जगह वाई प्लस जेड होल स्क्वायर. इस तरह से हमने थर्ड आइडेंटिटी अप्लाई की है इन टर्म्स के बीच में, इन एक्सप्रेशन के बीच में एक बार माइनस और एक बार इनके बीच में प्लस. इज इट ओके. अब ये जो प्लस वाली टर्म है ये तो एज इट इज़ छोड़ देते हैं. ये माइनस वाली टर्म के केस में
आप देख रहे हैं फिर से दो स्क्वायर्स का डिफरेंस हो रहा है, और ऐसे में हम थर्ड आइडेंटिटी एक बार फिर से अप्लाई करेंगे। तो जब भी पावर 4 होगी तो हम थर्ड आइडेंटिटी को दो बार रिपीट करेंगे, अप्लाई करेंगे। वी राइट हियर द नेक्स्ट स्टेप, दिस वन विल बी एक्स माइनस वाई प्लस जेड, अगेन एक्स प्लस वाई प्लस जेड, एंड देन वी हैव एक्स स्क्वेयर प्लस वाई प्लस जेड होल स्क्वेयर। ये प्लस वाली टर्म तो एज इट इज रख रहे हैं, एंड अगेन यूजिंग आइडेंटिटी थर्ड अगेन, दिस इज द रीजन। इज इट ओके? नाउ व्हाट एल्स, वी कैन ओपन अप द ब्रैकेट, एक्स माइनस वाई, और ये माइनस है तो ये माइनस इंटू प्लस विल बी माइनस जेड, एंड देन वी आर एक्स प्लस वाई प्लस जेड, एंड हियर वी हैव एक्स स्क्वेयर प्लस वाई प्लस जेड होल स्क्वेयर। दिस इज द रिक्वायर्ड फैक्टराइजेशन, दिस इज द रिक्वायर्ड फैक्टराइजेशन। इज इट ओके? जब भी पावर 4 होगी तो हम थर्ड आइडेंटिटी को दो बार में यूज करेंगे, एंड लेट अस वंस अगेन गो थ्रू दिस क्वेश्चन। ये क्वेश्चन था, यहाँ हमने पावर 4 को स्प्लिट कर दिया 2 into 2, और ऐसे में हमें ये फॉर्म मिल गया ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, जिसका आप देखेंगे फैक्टराइजेशन क्या होगा, ए माइनस बी, ए प्लस बी, ए की जगह आपका एक्स स्क्वायर, बी की जगह वाई प्लस जेड होल स्क्वायर। अब यहाँ पर प्लस वाली टर्म तो एज इट इज रहेगी क्योंकि इसके लिए रिलेटेड कोई आइडेंटिटी नहीं है, बट हियर वी हैव एक्स स्क्वायर टर्म्स विद अ माइनस साइन इन बिटवीन, एंड सो अगेन वी विल बी अप्लाइंग द थर्ड आइडेंटिटी एक्स माइनस वाई प्लस जेड, एक्स प्लस वाई प्लस जेड, ओपन अप द ब्रैकेट, एंड देन यू विल हैव दिस एज द रिक्वायर्ड फैक्टराइजेशन। वी हैव 3 फैक्टर्स, ओके? यू मे रिमूव दिस रेड पार्ट, दिस वॉज जस्ट फॉर योर अंडरस्टैंडिंग, इट शुड नॉट बी देयर इन द फेयर सोल्यूशन, वी कैन रिमूव दिस, और इफ़ यू वॉन्ट टू राइट इट यू कैन राइट इट ऑन द राइट हैंड साइड टू गिव द रीजन, ओके? विद दिस वी कंप्लीट दिस क्वेश्चन, एंड नाउ वी टेक द नेक्स्ट क्वेश्चन, दिस वन। अगेन वी हैव द पावर 4, अगेन वी विल स्प्लिट दिस 4 एज 2 into 2, सो वी राइट हियर एक्स रेज टू पावर 4 माइनस एक्स माइनस जेड रेज टू पावर 4, this will be x raised to power 2 whole square minus, here we have x minus z whole square and then raised to power 2. तो 4 को हमने 2 into 2 split कर दिया है, ऐसे में हमें क्या मिल रहा है, दो squares का difference, और third identity apply करेंगे तो इनके बीच में एक बार हम minus लेंगे x minus z whole square, और एक बार हम इनके बीच में plus लेंगे। You can give the reason using identity third. Using this identity, हमने क्या किया, square terms थी उनके बीच में difference हो रहा है, तो इसलिए ये first minus second, first plus second, ठीक है? और अब ये plus वाली term को भी हमें open up करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर x और x दोनों में दिख रहा है, तो x वाली टर्म्स को हम मर्ज करेंगे, यहाँ पर हम सेकेंड आइडेंटिटी अप्लाई करेंगे और इसको एक्सपैंड करेंगे, और यहाँ पर हम फिर से देख रहे हैं दो स्क्वायर्स का डिफरेंस हो रहा है, तो यहाँ तो फिर से थर्ड आइडेंटिटी अप्लाई होगी ही, और यहाँ हम सेकेंड आइडेंटिटी भी अप्लाई करेंगे। वी टेक हियर, दिस कैन बी रिटन एज एक्स माइनस जेड एक्स प्लस एक्स माइनस जेड, ठीक है? यहाँ पर दो स्क्वायर्स का डिफरेंस हो रहा है तो इनमें थर्ड आइडेंटिटी फिर से अप्लाई करेंगे, ए माइनस बी, ए प्लस बी, ये ए और ये बी मान लीजिए, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर मान लीजिए, तो ये आपका ए माइनस बी हो गया और ये आपका ए प्लस बी हो गया, ये वो वाला फॉर्म हो गया। इज इट ओके? यू कैन राइट हियर अगेन यूजिंग आइडेंटिटी 3, ये आपके समझने के लिए इस तरह से लिखा था। नेक्स्ट व्हाट वी सी हियर, दिस टर्म नीड्स टू बी एक्सपेंडेड, एक्स स्क्वायर तो ठीक है,
इसको x माइनस जेड होल स्क्वायर को एक्सपेंड करते हैं यूजिंग द सेकेंड आइडेंटिटी. फर्स्ट टर्म स्क्वायर माइनस टू इंटू एक्स इंटू जेड प्लस हियर वी हैव जेड स्क्वायर. सो हियर वी कैन राइट द रीजन. Using identity 3 again, and also using identity second to expand x minus z होल स्क्वायर. यू कैन गिव द रीजन फॉर ईच स्टेप. ठीक है, हमने क्या किया यहाँ पर, थर्ड आइडेंटिटी एक बार यूज करी और फिर हमने सेकेंड आइडेंटिटी से इस एक्सप्रेशन x माइनस जेड होल स्क्वायर इसको भी एक्सपैंड कर दिया. दिस इज द रीजन. नाउ वॉट एल्स वी नीड टू राइट द नेक्स्ट स्टेप. वी टेक इट फर्दर. इसको खोलिए ब्रैकेट को, x माइनस एक्स और ये माइनस माइनस प्लस जेड हो जाएगा. यहाँ पर आपका हो जाएगा x प्लस एक्स माइनस जेड. प्लस होता है बाहर तो सिंबल्स चेंज नहीं होते हैं. हियर वी विल हैव टू टाइम्स एक्स स्क्वायर. देखिए एक्स स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर टू एक्स स्क्वायर हो गया, माइनस टू एक्स जेड प्लस जेड स्क्वायर ये हो गया. यहाँ पर आप x माइनस एक्स कैंसिल हो जाएगा और ये जेड. हियर वी विल हैव x प्लस एक्स टू एक्स माइनस जेड एंड हियर वी विल हैव 2x स्क्वायर माइनस 2xz प्लस z स्क्वायर. दिस इज द रिक्वायर्ड फैक्टराइजेशन ऑफ द गिवन एक्सप्रेशन. एक बार फिर से इस पर फोकस करें अगर हम, तो यहाँ पर पावर 4 थी, हमने पावर 2 इंटू 2 स्प्लिट कर दिया. ऐसे में दो स्क्वायर्स का डिफरेंस मिल गया. थर्ड आइडेंटिटी लगाकर हमने इनके बीच में एक बार माइनस लिया एक बार प्लस. फिर यहाँ पर वापस हम देख रहे हैं दो स्क्वायर्स का डिफरेंस हो रहा है और इसलिए फिर से यहाँ थर्ड आइडेंटिटी अप्लाई की, एक बार इनके बीच में माइनस एक बार प्लस, और यहाँ से हमने सेकेंड आइडेंटिटी से इस एक्सप्रेशन को एक्सपेंड कर दिया है. बस अब इसके बाद ब्रैकेट ओपन करना है. सिंपल कैलकुलेशन है, x माइनस x कैंसिल हो रहे हैं और फिर यहाँ पर x प्लस x इट्स 2x एंड x स्क्वायर प्लस x स्क्वायर इट्स 2x स्क्वायर एंड दिस इज द फाइनल आंसर, द फाइनल फैक्टराइजेशन ऑफ द गिवन एक्सप्रेशन. ओके, नेक्स्ट वी हैव हियर फिफ्थ पार्ट. And what it says, here we see a raised to power 4 minus 2a square b square plus b raised to power 4. फिर से हम power 4 को split करते हैं as a square raised to power 2 and then we have this one as b square whole square. तो अब ये दोनों तो perfect squares हैं. अब अगर हम यहाँ बीच में इन दोनों को multiply करें a square को भी और b square को भी 2 से, तो हमें क्या यही प्रोडक्ट मिल रहा है 2a square b square? बिल्कुल सेंटर टर्म मिल रही है जब हम यहाँ a square और b square को 2 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं. तो ये कौन सा फॉर्म हो गया? दिस इज द फॉर्म रिप्रेजेंटिंग द सेकेंड आइडेंटिटी. व्हाट वी सी हियर, दिस इज ऑफ द फॉर्म a square माइनस 2ab प्लस b square. देखिए वही फॉर्म तो है और ऐसे में इसका फैक्टराइजेशन क्या हो जाता है, a माइनस b होल स्क्वायर यही होता है. और a की जगह तो यहाँ क्या है, ये स्मॉल ए स्क्वायर और कैपिटल बी की जगह क्या है, स्मॉल बी स्क्वायर. और ऐसे में इसका फैक्टराइजेशन क्या होगा, यहाँ से हम ए स्क्वायर लेंगे, यहाँ से हम बी स्क्वायर लेंगे और बीच में ये माइनस है तो माइनस लेंगे एंड देन होल स्क्वायर इससे रिलेट करते हुए. सो हियर वी गेट दिस आंसर. लेट मी इरेज दिस नाउ. आई होप इट्स वेरी मच क्लियर एंड लेट मी राइट इट ऑल्सो नीटली हियर. दिस विल बी इक्वल टू ए स्क्वायर b square from here minus in between and then whole square. So here we see a square minus b square and then whole square. ठीक है, अब आप यहाँ पर देखिए a square minus b square, यहाँ तो identity number 3 फिर से apply होती दिख रही है. तो हम क्या करेंगे, we can write it as a plus b into a minus b and then we have this whole square. Or we can now write it as a plus b whole square into a minus b whole square. तो यहाँ हो गए 4 factors.
a plus b into a plus b into a minus b into a minus b, and this is the required factorization of the given expression. एक बार फिर से देखिए, हमने ये जो power 4 है इसको split किया 2 into 2, और ऐसे में ये form किस तरह का हो गया? By the reverse of the second identity, we will see here that this expression turns out to be a square minus b square whole square. You can write here using identity second, ठीक है? और अब हम क्या देख रहे हैं, a square minus b square को आगे हम और split कर सकते हैं using the third identity. Here you write using identity third. और फिर हमने ये स्क्वायर जो है दोनों पर अप्लाई किया, एंड सो वी हैव हियर ए प्लस बी होल स्क्वायर ए माइनस बी होल स्क्वायर. दिस इज़ द रिक्वायर्ड फैक्टराइजेशन. क्लियर है? नेक्स्ट वी टेक हियर क्वेश्चन 5. फैक्टराइज द फॉलोइंग एक्सप्रेशंस. हियर वी हैव पी स्क्वायर प्लस 6p प्लस 8. अब यहाँ पर 3 टर्म्स हैं. पहली टर्म पर फोकस कीजिए, ये तो स्क्वायर हो रहा है. 8 पर फोकस कीजिए, क्या ये एक स्क्वायर टर्म है? 8 इज़ नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर. तो यहाँ हम फर्स्ट आइडेंटिटी अप्लाई नहीं कर पाएंगे. ऑल्सो वी सी नो फैक्टर इज कॉमन टू द थ्री टर्म्स. ऑल्सो वी सी दैट बाय ग्रुपिंग द टर्म्स वी विल नॉट बी एबल टू फैक्टराइज. तो यहाँ हमें फोर्थ आइडेंटिटी का रिवर्स चलना होगा, और उसके लिए हम क्या मेथड फॉलो करेंगे? फर्स्ट वी टेक दिस कॉन्स्टेंट टर्म 8. 8 के फैक्टर्स करते हैं, और 8 के ऐसे फैक्टर्स सिलेक्ट करेंगे जिनको एड अप करने से ये हमें मिडिल टर्म का जो नंबर है 6 ये मिल जाए. वॉट वी सी, 8 कैन बी रिटन एज 2 4 8, और 2 प्लस 4 करते हैं तो हमें 6 भी मिल रहा है. तो ये पेयर बिल्कुल ठीक है 2 और 4 का. ऑल्सो वी सी दैट 8 कैन बी रिटन एज 8 into 1, पर 8 into 1 हमारे काम का नहीं है, क्योंकि 8 plus 1 इट विल बी 9. हमें चाहिए सम एज 6. अगर यहाँ 9 होता तब हम ये पेयर लेते 8 और 1, लेकिन अभी हमें 6 चाहिए तो हम लेंगे 2 into 4, इट इज़ 8, और 2 plus 4 इट विल बी 6. तो अब हम इसी एक्सप्रेशन को पी स्क्वायर प्लस 6p plus 8 इससे स्टार्ट करते हैं. इसी एक्सप्रेशन को बिल्कुल वैसे ही लिखेंगे, बस ये जो मिडिल टर्म है 6 इसको स्प्लिट कर देंगे. कैसे स्प्लिट करेंगे? एज 2 plus 4 equal to 6. तो पी स्क्वायर वैसे ही लिखा, प्लस वैसे ही लिखा, बस 6 की जगह हम लिखेंगे 2 plus 4, और बाकी टर्म्स हम एज इट इज लिख रहे हैं. इज इट ओके? यहाँ आप 8 को इस तरह से कनेक्ट कर सकते हैं, 2 into 4 इस तरह से आप कनेक्ट कर सकते हैं. और यहाँ पर आप देख रहे हैं ये उस तरह का फॉर्म आ रहा है, एक्स स्क्वायर प्लस ए प्लस बी इंटू एक्स प्लस ए इंटू बी, फोर्थ आइडेंटिटी का फॉर्म दिख रहा है आपको. और इसके फैक्टर्स कैसे होते हैं? एक्स प्लस ए इंटू एक्स प्लस बी, यही होते हैं. तो इस केस में क्या हो सकते हैं फैक्टर्स? पी प्लस 2 into p plus 4, ये होने चाहिए फैक्टर्स. अगर हम फोर्थ आइडेंटिटी से डायरेक्टली आंसर्स तक जाना चाहें तो ये आंसर्स होंगे, बट सम केसेस वी विल बी हैविंग माइनसेस, तो तब आपको हो सकता है थोड़ी डिफ़िकल्टी हो ये अप्लाई करने में. तो हम यहाँ पर पूरा सॉल्व करते हुए ही आंसर तक चलेंगे. पहले आप उसमें एक्सपर्ट बनिए, और फिर धीरे धीरे आप अपने आप ही इनको भी कनेक्ट करना शुरू कर देंगे. सो हियर व्हाट वी विल डू नाउ, वी विल ओपन अप दिस ब्रैकेट. दिस टर्म्स आउट टू बी पी स्क्वायर प्लस 2p plus 4p. यहाँ पर 2 को भी हमने p से मल्टीप्लाई कर दिया, और 4 को भी p से मल्टीप्लाई कर दिया. सो 2p plus 4p, प्लस हियर वी हैव 2 into 4, और वी कैन राइट 8 ऑल्सो हियर. अब हमारे पास 4 टर्म्स हो गई. दो दो टर्म्स की ग्रुपिंग करेंगे और फैक्टराइज करेंगे. इन दोनों टर्म्स में p कॉमन है, इसे बाहर लीजिए. p एक तो बाहर और एक अंदर, प्लस p इज़ आउटसाइड, 2 विल बी इनसाइड, प्लस 4p plus 2 into 4. आप देख रहे हैं 4 दोनों में ही कॉमन है, इसे बाहर ले लीजिए. p प्लस 2, 4 बाहर है 2 अंदर. ऑल्सो इफ़ यू राइट 8 हियर इन प्लेस ऑफ 2 into 4, तो भी आप देख सकते हैं 4 2 8 होता है तो 2 अंदर आएगा. इन दिस वे ऑल्सो यू कैन कनेक्ट. नाउ p प्लस 2 इट इज़ कॉमन इन बोथ दीज टर्म्स. ये पहली टर्म, ये दूसरी टर्म, p प्लस 2 कॉमन है, इसको बाहर ले लीजिए. And then here we have p from here and plus 4 from here, and so these are the factors of this expression.
दिस इज द आंसर. ये वही फैक्टर्स हैं जो हमने फोर्थ आइडेंटिटी से डायरेक्टली भी ऑब्टेन कर लिए थे, पर आप इसको पूरा इस तरह से कैलकुलेशन शो करके करेंगे, यू विल नेवर बी रॉन्ग, एंड सो दिस इज द आंसर. यू कैन ऑल्सो अप्लाई द आइडेंटिटी डायरेक्टली, इट्स अप टू यू. नेक्स्ट वी टेक हियर दिस वन, क्यू स्क्वायर माइनस 10q प्लस 21. इस बार वेरिएबल आपका q है, और फिर से इसको फैक्टराइज करेंगे हम, तो आप देख रहे हैं ये तो स्क्वायर फॉर्म है, पर 21 जो है एक स्क्वायर नंबर नहीं है. तो 21 के हम फैक्टर्स करेंगे, एंड वी नो दैट 21 कैन बी रिटन एज 7 into 3, और 7 प्लस 3 हमारा 10 भी होता है, और यही तो हमें चाहिए 10. देखिए मिडिल टर्म में नंबर क्या है, 10, और वही हमें चाहिए. तो हम 21 के क्या पार्ट्स करेंगे, 7 into 3. तो इसको लिखेंगे कैसे, क्यू स्क्वायर माइनस 10q प्लस 21. यहाँ पर आप सारी टर्म्स एज इट इज़ लिखिए, माइनस भी एज इट इज़ रहेगा, बस इस 10 को स्प्लिट कर देंगे. ये जो सेंटर टर्म है, मिडिल टर्म, इसको स्प्लिट करेंगे, और कैसे करेंगे, 7 plus 3, और फिर q है ही प्लस 21. अब आप यहाँ पर ब्रैकेट ओपन करेंगे, इसके लिए 7 को आगे से तो माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे और पीछे से q लेकर आएंगे, तो बोथ वेज वी हैव टू मल्टीप्लाई. यहाँ से तो आपका माइनस आएगा और पीछे से आप q से मल्टीप्लाई करेंगे दोनों को, और ऐसे में देखिए क्या दिखता है, माइनस 7q और माइनस प्लस विल बी माइनस 3q प्लस 21. फोर टर्म्स हो गई. फर्स्ट टू टर्म्स की ग्रुपिंग करेंगे और फैक्टराइज करेंगे, कॉमन फैक्टर बाहर लेके, दोनों में q कॉमन है बाहर ले लीजिए, व्हाट विल बी इनसाइड, q स्क्वायर में से एक q बाहर एक q अंदर, माइनस यहाँ पर आएगा 7 क्योंकि q तो बाहर है ही, माइनस हियर वी सी 3 and 21, दे बोथ कम इन द टेबल ऑफ 3, तो 3 को कॉमन लेंगे, व्हाट विल बी इनसाइड, q, और क्योंकि यहाँ हमने माइनस को कॉमन लिया है तो ये सिंबल चेंज हो जाएगा और माइनस हो जाएगा, एंड हियर वी विल हैव 7, 3 7s are 21. अब ये समझना ज़रूरी है, हमने यहाँ माइनस लिया है और आप समझ सकते हैं ये प्लस एज माइनस इंटू माइनस. अब ये माइनस जो है इसको इंडिकेट करें, ये माइनस तो बाहर आ गया और ये वाला माइनस अंदर चला गया. आप ऐसे रिलेट कीजिए कि ये प्लस को माइनस इंटू माइनस समझिए, तो एक माइनस बाहर एक माइनस अंदर, ऐसे रिलेट कर सकते हैं. आप यहाँ पर मल्टीप्लाई करके भी चेक कर लीजिए ऊपर वाला स्टेप मिल रहा है या नहीं, माइनस 3 into q, इट विल बी माइनस 3q, माइनस माइनस प्लस, 3 7s are 21. तो बोथ वेज आप चेक कीजिए. और याद रखने वाली बात यहाँ पर क्या है कि अगर बाहर का सिंबल माइनस है तो अंदर का साइन चेंज होगा. ये माइनस है तो आपका प्लस से ये माइनस हो जाएगा, और अगर माइनस होता तो प्लस हो जाता. अब हम क्या देख रहे हैं, इस फर्स्ट टर्म में क्यू माइनस 7 है और सेकंड टर्म में भी क्यू माइनस 7 है, तो कॉमन फैक्टर क्यू माइनस 7 उसको बाहर ले लेंगे, यहाँ से मिलेगा क्यू, यहाँ से माइनस 3, एंड दीज आर द फैक्टर्स ऑफ दिस गिवन एक्सप्रेशन. ठीक है, क्लियर है. आप चाहते कि आप डायरेक्टली अप्लाई करें फोर्थ आइडेंटिटी, तो उस केस में आप सोच सकते हैं वी राइट दिस वन अगेन इन द डिफरेंट मैनर. हियर वी कैन राइट, दिस इज़ द ऑल्टरनेट मेथड. वॉट वी कैन राइट, एक्स स्क्वायर माइनस 10, इट्स नॉट एक्स, एक्चुअली इट्स क्यू. सो क्यू स्क्वायर माइनस 10 है, तो आप माइनस 10 को लिख सकते हैं माइनस 7 माइनस 3 एंड देन क्यू प्लस 21, या यहाँ 21 की जगह भी आप लिख सकते हैं माइनस 7 इंटू माइनस 3. देखिए ये वही फॉर्म हो गया, एक्स स्क्वायर प्लस ए प्लस बी इंटू एक्स प्लस ए इंटू बी, ये वो फॉर्म हो गया. क्यू स्क्वायर प्लस ए प्लस बी की जगह माइनस 7 माइनस 3, एक्स की जगह क्यू और ये ए इंटू बी, और यहाँ से हमारे फैक्टर्स क्या होते हैं, एक्स प्लस ए एक्स प्लस बी इस फॉर्म के होते हैं. तो आप लिख सकते थे क्यू ए की जगह है आपका माइनस 7 और बी की जगह आपका है माइनस 3. देखिए ए है माइनस 7, बी है माइनस 3, ए है माइनस 7, बी है माइनस 3. सो क्यू माइनस 7, क्यू माइनस 3, और वही आपके फैक्टर्स आ रहे हैं. तो आप चाहें तो डायरेक्टली यहाँ पर इस तरह से अरेंज करके फोर्थ आइडेंटिटी से ये फैक्टर्स ऑब्टेन कर सकते हैं, या फिर आप ये सारे कैलकुलेशंस कर सकते हैं. मैनिपुलेशन करिए, पहले आप 21 के फैक्टर्स करिए और इस तरह से कि जिनका सम हो ये मिडिल टर्म, मिडिल नंबर एक्चुअली, एंड विच इज़ 10 हियर, और हमें मिल गए 7 और 3, फिर 10 की जगह 7 और 3 लिखा हमने, इसको स्प्लिट किया और इस तरह से हमने फैक्टर्स ऑब्टेन किए. आई सजेस्ट यू टू डू इन दिस वे.
you can take this method also, it's up to you. We have one more part here, this one, p square plus 6p minus 16. अब आप देखिए p square, ये तो square term है, 16 भी square term होती है, लेकिन यहाँ पर है minus 16. और जब आप identities को देखें, तो उसमें आप देखेंगे a square plus 2ab plus b square, या a square minus 2ab plus b square. ये जो आपका पार्ट है ये पॉजिटिव ही रहता है, बी स्क्वायर वाली जो टर्म है ये प्लस में ही रहती है, लेकिन यहाँ पर अगर आप इसे फोर स्क्वायर लें तो ये तो माइनस में हो रहा है. तो ऐसे केस में ये आइडेंटिटीज अप्लाई नहीं होंगी, क्योंकि यहाँ पे प्लस होना चाहिए था. प्लस होता तब तो हम आइडेंटिटी अप्लाई करते, प्लस नहीं है तो हम आइडेंटिटी अप्लाई नहीं कर सकते इस केस में. तो फिर हम कैसे फैक्टराइजेशन करेंगे? इसके लिए फिर से हम ये जो कॉन्स्टेंट है 16, इसके फैक्टर्स करेंगे. और इस बार क्योंकि ये माइनस 16 है, तो हम 16 के जो फैक्टर्स करेंगे उनमें से वो पेयर सिलेक्ट करेंगे जिनको माइनस करने से ये मिडिल टर्म का जो नंबर है 6 मिले हमें. तो 16 के फैक्टर्स क्या क्या पॉसिबल हैं? वी नो 4 फोर ज़ा 16, 8 टू ज़ा 16, ऑल्सो 16 वन ज़ा 16 वी नो. अब क्योंकि ये माइनस 16 है, तो हमें ऐसा पेयर चाहिए फैक्टर्स का, 16 के फैक्टर्स का, जिनको सब्ट्रैक्ट करने से हमें 6 मिले. अभी तक हम क्या सोच रहे थे? ऐसे फैक्टर्स जिनको ऐड करने से हमें ये सेंटर नंबर मिल जाए. अब हम क्या सोच रहे हैं? ऐसे फैक्टर्स जिनको सब्ट्रैक्ट करने से ये मिडिल नंबर मिल जाए, क्योंकि यहाँ पर है माइनस 16. तो अब आप देखिए 8 और 2, 8 माइनस 2 करने से हमें 6 मिल रहा है, जो है मिडिल नंबर. तो यहाँ पर कौन सा पेयर लेंगे? 8 एंड माइनस 2. वी राइट हियर p स्क्वायर प्लस 6p माइनस 16. बाकी सब कुछ सेम लिखेंगे, बस ये मिडिल नंबर जो है 6, इसको स्प्लिट करेंगे 8 माइनस 2, और फिर बाकी सब कुछ सेम लिख रहे हैं. देखिए ऐसा करने से हम क्या करते हैं, ये जो मिडिल नंबर है इसको स्प्लिट कर देते हैं. और अब आप लिखिए यहाँ पर p स्क्वायर प्लस, ये हो जाएगा 8p, पीछे से ये p मल्टीप्लाई हो रहा है, माइनस 2p माइनस 16, फोर टर्म्स हो गई. अब वही सेम प्रोसीजर हम फॉलो करेंगे, फर्स्ट टू टर्म्स की ग्रुपिंग करेंगे, कॉमन फैक्टर बाहर लेकर फैक्टराइज करेंगे. p इज़ द कॉमन फैक्टर, इट विल बी आउटसाइड, 1p आउटसाइड 1 इनसाइड प्लस 8 टाइम्स. p आउट है तो 8 अंदर रहेगा, एंड नाउ 2 एंड 16 दे बोथ कम इन द टेबल ऑफ 2, तो माइनस एंड 2 विल बी द कॉमन फैक्टर, p विल बी इनसाइड. और अब क्योंकि यहाँ माइनस है तो ये सिंबल चेंज होके प्लस हो जाएगा, हमने माइनस को भी बाहर कॉमन फैक्टर लिया है, माइनस बाहर ले लिया तो ये अपने आप ही प्लस हो जाएगा. और 2 8 ज 16 होता है, सो हियर वी विल हैव 8. अब ये पी प्लस 8, पी प्लस 8 बिल्कुल सही है, और इसको हम बाहर कॉमन फैक्टर ले लेंगे. व्हाट विल बी इनसाइड? पी फ्रॉम हियर, माइनस 2 फ्रॉम हियर, एंड सो दीज आर द फैक्टर्स ऑफ दिस एक्सप्रेशन. तो ध्यान रखिएगा जब हमें प्लस करना है और कब हमें माइनस करना है, दोनों केसेस हमें क्लियर होने चाहिए. यहाँ हमने जो 16 के फैक्टर्स हैं वो पेयर चूज़ किया जिनको सब्ट्रैक्ट करने से हमें मिडिल नंबर मिल जाए, या फिर हमारे पास ऐसे केसेस होते हैं कि जो कांस्टेंट टर्म है उसके फैक्टर्स ऐसे लें जिनको ऐड करने से मिडिल टर्म मिले. तो ऐसे में हमें जो कांस्टेंट टर्म है उसके फैक्टर्स करने हैं, और इस तरह से लेना है उन फैक्टर्स को कि वो फैक्टर्स अगर हम ऐड करें या सब्ट्रैक्ट करें हमें ये मिडिल नंबर मिल जाए. बस मिडिल नंबर चाहिए, चाहे हम ऐड करें चाहे हम सब्ट्रैक्ट करें. और फिर जैसे भी हमें मिडिल नंबर मिलता है उसी फॉर्म में हम उसे स्प्लिट कर देंगे. स्प्लिट करके खोलने पर हमें फोर टर्म्स मिल जाएंगी. उसके बाद काम इजी है, फर्स्ट टू टर्म्स की ग्रुपिंग करके फैक्टराइज करेंगे, लास्ट टू टर्म्स की ग्रुपिंग करके फैक्टराइज करेंगे, कॉमन फैक्टर बाहर ले लेंगे, और फिर हमें रिक्वायर्ड फैक्टराइजेशन मिल जाएगा. यू कैन टेक these questions, also try to do some questions of your own, create your own questions and try to factorize them. With this we complete exercise 14.2. I hope all the three methods of factorization are very clear to you, and now you can factorize any given algebraic expression. With this we complete today's segment. Bye for now, and thank you for watching.